दोस्तों, A to Z इलेक्ट्रिक में आपका स्वागत है। देखिए एक प्रेस्टीज का इंडक्शन चूल्हा है। इसमें समस्या क्या है देखते हैं। इसको हम खोल लिए हैं। खोलने के बाद हम इसके अंदर आ जाते हैं और इसमें देखिए इसका फटा हुआ है। देखिए इसको हम चेंज कर लेते हैं। 90% केस देखने से ही सॉल्व हो जाता है।